जी नादरीन, मेरा ट्रैक्टर तो किवें लगा तो किवें ना लगा, सारा काला मेरी किस्मत मेरे अगुवाई। मैं समझा मी यानी कि ना ट्रैक्टर काला कहनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद करें ना कि सारे खैर फीसद नाल होसन। ते अज दा व्लॉग बनाने का मकसद है मैं तो दसेंदा पिया भी मैं ट्रैक्टर कहंदा आया मैं थोड़ा पता मेरे को कोजा लगता है, लेकिन धवावन नाल मेरा जो ट्रैक्टर का रंग निकले हूँ तो दिखा देना हुणे वीडियो के आवे सी। बाकी मजीद मैं को रंग सारा काला ट्रैक्टर नज़र आए, तलू चेसी चूसी तो उहाँ पर जो यानी कि जैनवन होंगे रंग काला होंगे, काले का काला है। उत्ते जो शो होंगे वो तो काली कहनी खैर भी यानी कि तुस आखो भी मतलब शो भी काली एक वो शो रत रंग की जी होंगी है, ठीक है। बाकी ट्रिमां का तो उरा पर जेड़ा जेड़ा रंग होंगे ट्रैक्टर का होंगे सारे टोटल जैनवन रंग ओरिजिनल खड़े थे। बड़ी किस्मत की गाल है जो अल्लाह ताला मैं कोई चीज़ अच्छी दे रही थी। गाल करने का मकसद है पैसे भरन, पैसे का यानी कि मेरे को सिला अच्छा मिल गया, चीज़ मेरे को अच्छी मिल गई है, ठीक है। 11 मॉडल है तो पहले भी दस चुका है, वीडियो बना चुका लेकिन मैं धोवन ट्रैक्टर की वीडियो बनाई आप तुसा भाई को मेरी रिक्वेस्ट है मेरी वीडियो पूरी वाच की करो तो वाच करने नाल तुसा मेरे को राय दी करो, कमेंट मेरे को दसा करो कि ताकि मैं क्या गलती कुताई की थी, ताकि मैं हूँ लेवल को हूँ गलती कुताई को यानी कि ख़त्म करा वीडियो चो, ठीक है। बाकी जी गाल है वो वाल तुसा कमेंट कर दी करो जेड़े हौसला अफजाई होंगी है। तो बिचू यार मैं ना थोड़ा बहुत मेरी तबीयत ख़राब थी गई जी गल मैं वीडियो शीडियो अपलोड नहीं कर सका हूँ। मैं सारे व्यूवरां को माजरत खावा, नहीं तो इंशाल्लाह नवीं तो नवीं वीडियो थोड़े को आती रहे सी। सारे भरावां दे अगू रिक्वेस्ट है जेड़े मेरे भरा नवे चैनल पर आने वो मेरे चैनल को लाइक सबसक्राइब करें, ठीक है। वो मेरे चैनल को विजिट भी करें, चैनल को सबसक्राइब कमेंट्स नाल जी बैल आइकॉन की घंटी टोंग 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 करें खड़ी होंगी हूँ को डंडका मारन या सोटी मारन या कई बला मारन सही हूँ को लाजमी, ताकि नवी तो नवी वीडियो आती हुई तो आपको पता लगे। जुलते हैं वीडियो की तरफ। लेके जा ट्रैक्टर
जान मेरी अज की वीडियो या अज का मेरा ट्रैक्टर धोता होया या मेरा आपदा मैं धोन दी बाकी तो किमें लगा तो मेरा यानी कि व्लॉग ही है छोटा मोटा तो अज का मेरा छोटा मोटा वीडियो टोटका है समझ लो। यूट्यूबर भी बहुत बड़े ने बड़ा काम करे पे लेकिन मैं छोटा थोड़ा एक छोटा जहा यूट्यूबर हाँ ठीक है। तो मैं कुछ दसा भी अज का मेरा व्लॉग तो किमें लगा मेरे हूँ धुआवन वाले जो ट्रैक्टर को धोया खड़ा भी हूँ वाले ट्रैक्टर तो मेरे कपड़े चेंज हैं काले हूँ मैं नीले पाया यानी कि अदल बदल थी वे नहीं रही है टोटके छोटे छोटे बना दे मेहनत करके मैं वीडियो बनती है गाल नहीं ठीक है व्लॉग बनते लेकिन तुम मैं मेरी हौसला अफजाई करो मैं सपोर्ट करो इंशाल्लाह जेडे बिरा में कुछ नवे यूट्यूबर ही मैं कुछ सपोर्ट करें बनना इंशाल्लाह उन्होंने को सपोर्ट मैं भी लाजमी करेंदा होना बड़े को यानी कि जितने मेरे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने मैं लाजमी करेंदा होना सब्सक्राइब वगैरह उन्होंने वीडियो वाच करेंदा होना उन्होंने मैं सपोर्ट करेंदा होना ठीक है ना। तुम भी मेरे बिरा हौसला अफजाई करना मेरा हौसला अफजाई करो तुम भी मैं को सपोर्ट करो तुसा इंशाल्लाह लाजमी तुसा मैं को सपोर्ट करेंदे वे इंशाल्लाह। तो बाकी जरा ना तुसा जितना भी सपोर्ट करेंदे पे हूँ तैती मेरा चैनल इंशाल्लाह ग्रो थींदा पे ते इंशाल्लाह जिमें यार ना तुहाडे खिदमत दे नाल तुहाडी जितनी भी मेरे यूट्यूब वाले फैमिली है उन्होंने नाल ही मैं अग्गां थी उन्हें ठीक है ना। तुसा मैं सपोर्ट करे सो तो मैं इंशाल्लाह अग्गां थी तो अज का व्लॉग इतना काफ़ी थी गया मैं एक बोलते मेरे मुँह च पानी खुश्क थी गया ठीक है। तो बाकी मिलते हैं नवी वीडियो दे विच तब तक के लिए मैं कुछ अपने मोहम्मद इमरान मलाना यूट्यूबर को दो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।